बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको चिकन की यखनी बताऊंगी। ये जो बच्चों को, बड़ों को, सब के लिए अच्छी है। ये आधी चम्मच मैंने देसी घी की डाली है। ये डाल के और ये 4-5 लहसुन के जवे डालें काट के। ये ज़रा हो जाएगा तो फिर इसमें, क्योंकि आजकल बहुत मौसम आ रहा है ख़राब, इतनी गर्दों को बाहर है कि हर बंदे को लगा तो हाँ बारिश होने वाली है। अब मैंने ये गोश्त लिया हुआ हड्डी वाला, विंग्स वगैरह, गर्दन, सारा मिक्स लिया हुआ। ये मैंने एक मोटी इलायची, 2 दालचीनी के 4-5 लौंग, छोटी 3-4 काली मिर्चें, 2 तेज़ पत्ते और ये अदरक, ये मैं ऐसे पोटली सी बना के डाल दूंगी। इसका असर उस यखनी में जाएगा। ये देखिए, अब इसमें प्याज डालने लगी हूँ। ये एक आधी गाजर है, ये डालने लगी हूँ। ये डाल के अब मैं इसमें ये हल्दी डालने लगी, क्योंकि हल्दी बहुत अच्छी है। ये सीना बहुत अच्छा सही हो जाता है इसके साथ। और ये अब मैंने पोटली डाल दी है सब चीज़ों की, तो ये अब पकता रहेगा। पक के 1-आध घंटा तक पकेगा, तो फिर इसका सारा कुछ निकल के फिर इसको छान लूँगी मैं। ये थोड़ा सा नमक डालने लगी हूँ, क्योंकि नमक फिर ज़्यादा हो जाता है तो सारा देखें जी, माशाल्लाह हमारी यखनी तैयार हो गई है। बहुत ही मज़े की बनी है। बच्चे पी पी के थक नहीं रहे, इनको इतनी पसंद आई है। छोटे बच्चों के लिए, बड़ों के लिए बहुत अच्छी। आजकल मौसम ऐसा है कि सबको खांसी लगी हुई है, गले ख़राब है, नज़ले लगे हुए हैं, और ये बना के यखनी पिए और बहुत ही अच्छी मज़े की। और मेरी तरफ से अब अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा। बहुत ही हर चीज़ का टेस्ट आ रहा है इसमें। हाँ बोलो बोलो, मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़। नहीं, ये जैसे भी है। हाँ, ये यखनी है और बहुत अच्छी बनी है।